आज की प्रॉब्लम ये है कि दोस्त अगर आप स्टोरी लगाते हैं किसी भी रील्स की या वीडियोस की तो यार वो वीडियो का साउंड डिले हो जाता है। साउंड डिले यानी कि वीडियो कहीं और चल रही है, उसकी लिपसिंग कहीं और आ रही है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इसी का सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो दोस्तों वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को विजय टेक्निकल के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए हम अपने वीडियो शुरू करते हैं। कि वीडियो में 3 स्टेप बताने वाला हूँ। 3 स्टेप में 100% आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला स्टेप, सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, अपना इंस्टाग्राम चेक करना है और उसको देखना है अपडेटेड है या नहीं। अगर अपडेट करने के बाद भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप उस बंदे के पास जाइए जिसके पास यार इंस्टाग्राम है और उसके में स्टोरी लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं जा रही। तो आप अपने इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल करके सामने वाले पर्सन या फ्रेंड से ले लीजिए, भाई अपना इंस्टाग्राम मुझे शेयर कर दे क्योंकि मेरे स्टोरी लगाने पर प्रॉब्लम जा रही है और साउंड डिले का प्रॉब्लम आ रहा है। सबसे पहला सोल्यूशन आपका ये हो गया। देन दूसरे स्टेप में अगर आप दोस्तों साइड स्क्रीन में देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर आपको अपने इंस्टाग्राम को क्लिक करके रखे रहना है। यहाँ पर ऐप इन्फो आएगा। ऐप इन्फो में आने के बाद क्या होता है, यहाँ पर आप देखिएगा क्लियर डाटा करके एक ऑप्शन आएगा। क्लियर डाटा करने से होता क्या है, जो भी आपका ऐप अगर हैवी हो चुका है, ज़्यादा ही स्टोरेज वो खा रहा है तो शायद कुछ ना कुछ ऐप प्रॉब्लम करने लगता है। तो आपको यहाँ से अपना क्लियर डाटा कर देना है। अच्छा थर्ड स्टेप में आपको करना क्या है, जैसे कि यार ये मेरी स्टोरी है, इस स्टोरी में साउंड डिले की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको करना क्या होगा, आपने इसकी स्क्रीन वीडियो बना लीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने स्क्रीन वीडियो इसको बना लिया और इसको बैक करके यहाँ पर हम 3 टैप में जाएंगे, 3 लाइन पर जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है अपने यहाँ पर हेल्प की ऑप्शन में। जैसे ही दोस्तों हेल्प ऑप्शन में जाएंगे यहाँ पर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, आपको यार इस बात पर रिपोर्ट करनी है कि यार आपके में स्टोरी लगाने में प्रॉब्लम आ रही है, साउंड डिले का प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पर आपको अब्यूज़ वगैरह, तो रिपोर्ट अ प्रॉब्लम में जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देगा टेक स्क्रीनशॉट या गैलरी। अगर आपका वो वीडियो यहाँ पर पड़ा हुआ तो आप यहाँ से वीडियो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि स्क्रीनशॉट बस आप लगा सकते हैं, वीडियो भी यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे ही अगर आपने यहाँ पर कोई भी वीडियो, मान लीजिए मैंने इसको मैंने इंक्लूड कर दिया और यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम को लिख दिया, तो वो प्रॉब्लम जो भी आपकी है आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। फीडबैक आपका 100% वहाँ सामने इंस्टाग्राम के पास पहुँच जाता है और इसको यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे। इन 3 स्टेप को आप पूरे कीजिए दोस्तों, आपको 100% दोस्तों आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा और आपकी जो स्टोरी प्रॉब्लम जा रही है वो भी सॉल्व हो जाएगी। साथ ही साथ जो मैंने सबसे पहला स्टेप बताया है वो स्टेप आपका 100% कारगर हो सकता है। आपने जो इंस्टाग्राम ऐप को अपडेट कर लिया है उसको कोई दिक्कत नहीं, उसको अनइंस्टॉल करके अपने किसी फ्रेंड से आप उसको शेयर करके अपने में इंस्टॉल कर लीजिए। 100% वो आपके में प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि मैंने ऐसा करके देखा है। अपनी आईडी दूसरे फ्रेंड की फ़ोन पर लॉगिन की थी और वहाँ पर स्टोरी लगाई थी तो सचमुच कोई प्रॉब्लम नहीं थी। मतलब मेन प्रॉब्लम थी आपके डिवाइस अपडेटेड इंस्टाग्राम ऐप था, वहाँ से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही। तो दोस्तों ये रहा आपके वीडियो का सॉल्यूशन। इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम हो रही तो वो प्रॉब्लम आप हमको इंस्टाग्राम पर DM करके बता सकते हैं विद स्क्रीनशॉट के साथ, या फिर नीचे कमेंट बॉक्स पर भी कमेंट कर सकते हैं। सॉल्यूशन जरूर लाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो पर इतना ही, चलती है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।